हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक नई वीडियो में। आज का टॉपिक नोटिफिकेशन साउंड किस प्रकार से चेंज करते हैं वो बताएंगे। फ्रेंड्स, मेरे पास है नोकिया का फ़ोन है। फ्रेंड्स, अगर मेरे चैनल में पहली बार आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन करना है एंड इसके बाद आपको इस प्रकार से इंटरफेस आता है एंड इसके बाद आपको साउंड पे क्लिक कर देना है। तब इस प्रकार से स्क्रॉल करेंगे तब आपको यहाँ दिखता है एडवांस का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। नोटिफिकेशन दिख जाता है आपको यहाँ डिफॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड, आप इस पर क्लिक कर देंगे एंड इसके बाद आपको यहाँ पे साउंड बजना शुरू हो जाता है। नॉर्मल को साउंड नहीं होता है। जैसे मुझे पसंद है एंड इसके बाद अगर इनमें इसको पसंद नहीं है तो फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करके अपने फाइल में से सेट कर सकते हैं एंड इसे बैक करेंगे। हमें अगर यही पसंद है एंड ओके पे क्लिक कर देंगे तो आपका देख सकते हो चेंज हो चुका है। तो बाद ही खाई थी, अगर ये पसंद नहीं आ रहा तो फ्रेंड्स आप फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं दूसरा ले ली थी एंड एक म्यूज़िक बॉक्स मुझे पसंद आया था, यहाँ पे लिखा हुआ है देख सकते हैं यहाँ पे ईयर एंड इसके डॉक्यू पे क्लिक कर देते तो आपको फिर से चेंज हो चुका देख सकते हैं। तो इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड को चेंज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, तब तक के नमस्कार।